After a long time, we are back with microwave recipes. और आज हम हीट करने वाले हैं डॉक्टर ओएटकर की ये ब्राउनी बार एंड देखते कैसी क्यूट है। खोल मैचिंग। ओह, भाई देखने में ये तो काफी सुंदर डबल है। चॉकलेट है, पता है इसमें चोको चंक्स भी हैं। बहन तो हाथ से भी कर सकते थे ये। चाकू लपेटे दिया, बर्तन मांजने पता कितने औखे होते हैं। क्या कौन रहा है? चलिए भाई सॉफ्टवेयर बहुत अच्छी हो गई। इसके ऊपर अगर वनीला वाली आइसक्रीम रख दो ना, हर्शी सिरप वनीला आइसक्रीम, इट विल लुक सो गुड। लुक नहीं टेस्ट। लुक भी ठीक है, बट ये काफी अच्छी है एक्चुअल में। लाइक आप इसको ट्राई कर सकते हो। आफ्टर चोको पाई एंड चोको वेक्स, दिस इज आवर थर्ड फेवरेट।